أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب المسلم مرآة أخيه الأدب المفرد کے درس میں آج ہم اور آپ ایک اور باب ایک اور عنوان ایک نیا مسئلہ پڑھنے جا رہے ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کا عنوان جو بیان کیا ہے وہ عنوان ہے باب اس مسئلے کے بیان میں کہ مسلمان اپنے بھائی کا آئینہ ہوا کرتا ہے اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کل تین حدیثیں روایت کی ہیں پہلی دو حدیثیں حسن درجے کی ہیں جو صحیح سے ذرا کم ہیں لیکن قابل قبول اور حجت ہیں اور تیسری حدیث صحیح حدیث ہے ان میں سے جو پہلی حدیث ہے وہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اس حدیث میں اس کی سند میں دو راوی ہیں ایک کا نام ہے خالد ابن حمید اور ایک کا نام ہے خالد ابن یزید یہ دونوں ایسے راوی ہیں کہ جن کا حافظہ یعنی یادداشت ان کی 100% نہیں تھی ایک دم پوری نہیں تھی حافظے میں تھوڑا سا درجہ ان کا کم تھا تو جب حدیث کی روایت کرنے والے راوی کی یادداشت ایک دم پرفیکٹ نہ ہو ایک دم مکمل نہ ہو تھوڑا بہت کبھی کبھار بھول جاتا ہو زیادہ نہیں تھوڑا بہت بھولنے والا ہو تو ایسے راوی کی حدیث کو حسن کہتے ہیں تو یہ دونوں راوی خالد ابن حمید اور خالد ابن یزید ایسے ہی راوی تھے اس وجہ سے یہ حدیث سند کے اعتبار سے حسن کہلاتی ہے حدیث میں کیا بات ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ المؤمن مرآت اخیہ اذا رآ فیہ عیبا اصلحہ یہ حضرت ابو ہریرہ کا اپنا قول ہے اس حدیث میں لیکن اگلی حدیث میں آئے گا کہ یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے روایت بھی کی ہے اب یہاں پہلے ایک مسئلہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ حدیثوں میں ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنی ہوئی حدیث کو صحابی حدیث کے طور پر بیان کرتے ہیں اور کبھی کبھار ضرورت نہیں ہوتی صرف ایک مسئلہ بتانا ہوتا ہے تو حدیث ہی کو بغیر اللہ کے نبی کی طرف منسوب کیے بھی بیان کر دیتے ہیں اب اس حدیث کو دیکھیں یہاں دو سندوں سے امام بخاری نے روایت کیا ہے پہلی سند میں یہ قول ایسے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کا اپنا قول ہے لیکن وہی دوسری سند سے دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ نہیں حضرت ابو ہریرہ نے یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوئی ہے تو پہلی جو روایت ہے اس روایت میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ مومن اپنے بھائی کا آئینہ ہے اس کا کیا مطلب ہے حضرت ابو ہریرہ خود اس کی وضاحت کرتے ہیں کہتے ہیں اذا رآ فیہ عیبا اصلحہ جب وہ اپنے بھائی کے اندر کوئی عیب دیکھتا ہے تو وہ اس کی اصلاح کر دیتا ہے یہ جو حدیث ہے میں نے جیسے کہا کہ اس روایت میں حضرت ابو ہریرہ کے قول کے طور پر آئی ہے اگلی حدیث میں حضرت اللہ کی نبی کی حدیث کے طور پر آئی ہے یہ بہت بڑی بات اللہ کی نبی نے کہی ہے مومن مومن کے لیے آئینہ ہے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے اپنے مسلمان بھائی کے لیے آئینہ ہے اس بات میں اللہ کے نبی نے کتنی باتیں بتا دی ہیں کتنی باتیں سمجھا دی ہیں ہم اور آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے حضرت ابو ہریرہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ایک آدمی اگر آئینے کے سامنے آ کر کھڑا ہو تو آئینہ آپ کا عیب آپ کی خوبی دونوں دکھا دیتا ہے حضرت ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ جب آپ اپنے بھائی کے اندر کوئی عیب دیکھتے ہیں تو جیسے آئینہ اپنے بھائی کی اپنے سامنے والے کے عیب کو بتا دیتا ہے آپ کو بھی اس کا عیب بتا کر اس کی اصلاح کر دینی چاہیے لیکن اگر ہم اور آپ حدیث کے ان الفاظ پہ ذرا باریکی سے غور کریں تو کئی باتیں اس کے اندر پائی جاتی بڑی جامع بات اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی اہل علم نے اس کی شرح کرتے ہوئے جو باتیں لکھی ہیں ان میں کئی ہیں پہلی بات تو یہ کہا کہ آئینے کا کمال یہ ہے کہ آئینہ عیب چھپاتا نہیں ہے آپ آئینے کے سامنے آتے ہیں تو آئینہ جو ہے وہ دکھا دیتا ہے
वो आयब छुपाता नहीं है। इसलिए एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की उखुवत का हक, भाईचारे का हक उसी वक्त अदा कर पाएगा जब अगर अपने भाई के अंदर कोई कमी देखता है तो उसे वैसे ही बता दे जैसे आईना बताता है। आईने को किसी चीज की परवाह नहीं होती कि मेरे बता देने के बाद सामने वाला नाराज होगा कि नहीं होगा, दोबारा आकर मेरे अंदर अपना चेहरा देखेगा कि नहीं देखेगा, उसे किसी चीज की परवाह नहीं होती। उसका काम यह होता है कि वो सामने वाले के ऐब को, उसकी खूबी को जो जैसा है वैसे दिखा देता है। इसी में कहा, दूसरी बात यह भी है कि आईने का कमाल यह है कि जो ऐब है जितना है उतना ही दिखाता है, न उसे कम करके दिखाता है न उसे बढ़ाकर दिखाता है। कहा मोमिन का भी तरीका यह होना चाहिए कि जब वो अपने भाई की किसी ऐब या कमजोरी पे उसे मुतनब्बे करे उतना ही बताए जितना उसके अंदर देखता हो, न उसे बढ़ाकर हद से ज्यादा दिखाए न उसकी गलती को बहुत ही छोटा करके दिखाए। जिस तरह आईना सच्चा होता है, मोमिन अपने भाई के लिए उतना ही सच्चा हो, न कमी हो न ज्यादती हो, न कमी हो न ज्यादती हो, बराबर बराबर बताए, ठीक ठीक बताए। अहले इल्म ने कहा इसमें एक तीसरी बात भी है, वो क्या है? आईना क्या करता है, आप जब तक सामने खड़े हैं आपको आपका ऐब बताता है, आपके हट के जाने के बाद दूसरा आदमी आप आईने के सामने आके खड़ा हो तो आईना कभी यह नहीं कहता कि अभी एक साहब यहां खड़े हुए थे उनके अंदर ये ऐब मैंने देखा है। सुभान अल्लाह, कहा कि अल्लाह के नबी ने कहा एक मुसलमान अपने भाई जिसके अंदर ऐब देखता उसको बता देता है, उसके सामने जब तक है तब तक बता, वो उसके सामने से हट गया तो फिर उसकी जबान बंद हो जाती है, फिर वो उसको भी बताने के लिए आवाज नहीं लगाता, वो सिर्फ उसको बताता है जो उसके सामने खड़ा है। अगर वो आईने के सामने से हट जाता है तो फिर हटे हुए आदमी जो जा चुका है आदमी उसके ऐब का उसके पीठ पीछे कभी तज़किरा नहीं किया करता। मोमिन भी मोमिन के लिए आईना है। आईने की एक और बात अल्लाह के नबी ने जो कही उसमें यह भी है कि आईना सामने वाले का ऐब खामोशी से बताता है, चुपके से बताता है, वो जमाने को पूरा नहीं बताता है, वो जोर से नहीं बताता है। ऐब की अगर इसलाह कर रहे हैं, देखिए एक चीज होती है कि आप किसी गलती पर लोगों को आम तंबीह करें, इसमें आपको जाहिर बात है सबके सामने बोलना पड़ेगा, जुमा में बोलना पड़ेगा, दर्स में बोलना पड़ेगा, या अगर घर में इकट्ठा है सारे लोगों को इकट्ठा करके घर में एक आम बात बोलनी पड़ेगी, आप बोलें। लेकिन किसी की जाती और शख्सी खराबी पे आप टोकना चाहते हैं तो वो खामोशी से और चुपके से किया जाने वाला काम है। जैसे आईना चुपके से आदमी की इसलाह करता है, वो शोर नहीं मचाता है, आईना शोर नहीं मचाता है। यकीन मानिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर जो मिसाल दी है, इस मिसाल में अगर ऐसे ही आप गौर करते जाएं, आप सोचते जाएं, एक आईना आपकी बुराइयों के साथ आपकी खूबियों के साथ कैसे करता है, वही काम आपको करना चाहिए। और अहले इल्म ने एक पहलू यह भी बताया कि आईना सिर्फ खामियां नहीं दिखाता, सामने आदमी आता है तो उसकी खूबियां और खामियां दोनों दिखाता है, जहां आप अच्छे हैं वहां अच्छे हैं, जहां बिगड़े हुए हैं वहां बिगड़ा दिखाता है। आपको भी चाहिए कि अपने भाई को अगर आप देखते हैं कि उसके अंदर कुछ खामियां कुछ खूबियां तो आप इनका लिहाज करें कि इसके अंदर खूबियां भी हैं खामियां भी हैं। बड़ी मिसाल है अगर इसकी तफसील में हम जाएंगे कि अल्लाह के नबी की एक बात में कितनी बातें अल्लाह के नबी ने कह दी, यही असल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस का हुस्न है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं उती तो जवाम अल कलिम, अल्लाह ताला ने मुझे जो कमालात अता किए हैं उनमें से एक कमाल यह भी है कि मुझे जवामिउल कलिम अल्लाह ने अता किए, यानी ऐसे जामे बात कहने का हुनर अता किया जिसके अल्फाज थोड़े होते हैं लेकिन उनके माने में बड़ी गहराई होती है, चंद लफ्जों में चंद बोल होते हैं लेकिन बड़ी गहराई बड़ी गहराई उसके अंदर होती है। और एक मिसाल यहां है, आप देख लीजिए, अल्लाह के नबी ने एक जुमला कहा कि अल मुस्लिमु अलमोमिनो मिरातु अखी, मोमिन जो है अपने भाई का आईना है, बस इतना ही अल्लाह के नबी ने कहा। अब हम बैठे उसकी तशरीह करते रहे, मिसालें देते रहे, जितना हम फैलाएं बात उतनी फैलती जाएगी। बहरहाल इस हदीस से जो पहला मसला हम और आपको समझ में आता है, जो अदब मालूम होता है, वो ये कि मोमिन मोमिन के लिए आईना होता है और आईना ही हमें बनकर जीना चाहिए। जितनी बातें मैंने आपके सामने रखी इस एक जुमले में तमाम अदब अल्लाह के नबी ने सिखाए, हमें अपने मुसलमान भाई के साथ मामला करते हुए इन तमाम आदाब का ख्याल रखना चाहिए। इस बाब की जो दूसरी हदीस है मैंने बताया वो भी हसन दर्जे की रिवायत है,
इसमें भी यही है, दो रावी वैसे ही हैं, एक का नाम कसीर इब्ने जैद है और दूसरे का नाम वलीद इब्ने रबाह है। ये दोनों के दोनों वही उनका मामला है कि हाफिजे में इनके थोड़े से कमी थी, तो इनकी हदीस भी हसन करार पाती है। ये हदीस भी हजरत अबू हुरैरा से मरवी है, लेकिन इसकी सनद हजरत अबू हुरैरा के बाद बिल्कुल बदल गई है, यानी दूसरी सनद से बिल्कुल रिवायत है। कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुमिनु मिरातु अखी, मोमिन अपने भाई का आईना है, वल मुमिनु अखुल मुमिन, मोमिन अपने मोमिन का भाई है, मोमिन दूसरे मोमिन का भाई है, यकुफ्फु अलैहि ज़ियातहु व यहूतुहु मिन वराइहि। अब इस भाईचारे के दो तकाजे अल्लाह के नबी ने खास तौर पर जिक्र किए, का यकुफ्फु अलैहि ज़ियातहु, कहा उसकी जायदाद की उसकी तरफ से हिफाजत करता है, उसकी जायदाद की उसकी तरफ से हिफाजत करता है। मान लीजिए मेरी जायदाद है, मैं जब तक हूं मैं तो अपनी जायदाद की हिफाजत करूंगा, लेकिन मेरी ला इल्मी में या मेरी गैर हाजिरी में, मैं मौजूद हूं लेकिन मुझे पता नहीं, या मैं मौजूद नहीं मैं कहीं सफर पर निकल गया हूं, मेरी पीठ पीछे मेरी जायदाद को कोई हड़पना चाहता है, कोई उसमें धोखा करना चाहता है, कोई उसमें कमी बेशी करना चाहता है, तो आपका सारे मुसलमानों का यह तकाजा है कि भाई होने के नाते आप एक मुसलमान भाई की जायदाद की दिफा करें, उसकी हिफाजत करें। यकुफ्फु अलैहि ज़ियातहु, उसकी तरफ से उसकी जायदाद की हिफाजत करता है। आज हमारे समाज में देखें आप, ये बात बहुत आम है, जायदादों को हड़पना, कमी बेशी करना, ऊंच नीच करना, और उससे बड़ा जो मसला है वो ये कि 10 लोगों को पता होता है कि फला आदमी की जायदाद के मामले में गबन कर रहा है, कमी बेशी कर रहा है, धोखा कर रहा है, या उसको गैर कानूनी तौर पे हथियाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन समाज के लोग जानते बूझते अपना फरीजा नहीं निभाते। वो गलत कर रहा है, वो तो गलत कर रहा है, गलत है, गलत आदमी गलत कर रहा है, और जिसको करना है उसकी जिम्मेदारी है कि वह अपनी जायदाद की हिफाजत करे, उसकी जिम्मेदारी, ये दोनों तो है अपनी जगह पर, मामला दोनों का है, लेकिन इस्लामी शरीयत बताती है कि जो मामला ऐसा आपके सामने होता है, मोमिन मोमिन का भाई है, तो यह आपकी जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे किसी गलत काम को होते हुए देखें तो आप उसे रोकें। और दूसरी बात अल्लाह के नबी ने कही, वह यहूतुहु मिन वराइह, का उसकी पीठ पीछे उसका दिफा करता है, उसके पीठ पीछे उसका दिफा करता है। आप मौजूद नहीं, आपके बारे में मेरे सामने कोई आदमी कोई बात करता है, मुझे मालूम है कि आपके बारे में कही जा रही बात या तो पूरी गलत है या कम से कम छोटी बात को बड़ा करके बताया जा रहा है। कहा मोमिन के भाई होने का, आपस में एक दूसरे के भाई होने का यह भी फरीजा है कि पीठ पीछे किसी आदमी की इज्जत का दिफा किया जाए, किसी आदमी की तरफ से दिफा किया जाए। अगर उसके बारे में गलत किया जा रहा है, आप कहें भाई हो सकता है आपका तजुर्बा ऐसा हो, मैंने तो उसे ऐसा नहीं देखा, मैंने तो उसे ऐसा नहीं पाया, या आप देख रहे हैं कि एक आदमी किसी आदमी के बारे में जरूरत से ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर बोल रहा है, आप कहें कि भाई मैंने भी मामला किया है, मैंने भी देखा है, मुझे भी पता है, हमने भी सुना है, लेकिन आप जो बता रहे हैं वो जरूरत से ज्यादा है, मुझे जो मालूम है मामला छोटा सा था, इतनी सी बात थी। तो ये जो पीठ पीछे किसी की इज्जत का दिफा करना, अल्लाह के नबी ने कहा मोमिन के मोमिन का भाई होने का यह लाजिमी तकाजा है कि यहूतुहु मिन वराइह, कि उसके पीठ पीछे वो उसका दिफा किया करता है। ये दूसरी हदीस है जिससे हमें मालूम हुआ कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ मामला करे या दूसरे मुसलमान के बारे में मामला करे तो उसे किन आदाब का पाबंद होना चाहिए। इस बाब में एक तीसरी हदीस भी है, हजरत मुस्तौरीद इब्ने शद्दाद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, इमाम बुखारी ने इसे सही सनद से रिवायत किया। फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, من أكل بمسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها من جهنم ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم। बड़ी बड़ी बात अल्लाह के नबी ने कही। अल्लाह के नबी ने कहा जो आदमी किसी मुसलमान के बदले कोई लुकमा खाता है, किसी मुसलमान के बदले कोई लुकमा खाता है, अल्लाह ताला उसी के बराबर उसे जहन्नम से खिलाएगा। और जो आदमी किसी मुसलमान के बदले कपड़े पहनाया जाता है तो उसको अल्लाह ताला उसी के मिस्ल जहन्नम से का लिबास पहनाएगा। क्या मतलब है इन जुमलों का? अहले इल्म ने लिखा कि जो आदमी किसी का करीबी बनकर रहता है, दोस्त है, करीबी है, राजदान है, पार्टनर है, हिस्सेदार है, रिश्तेदार है, जो भी कहें करीबी, किसी भी ऐसे से रिश्ते ताल्लुक के अलग अलग शक्लें,
फिर उसके बाद इसके पास से इसके दुश्मन के पास जाता है और उसके पास जाकर इसके बारे में ऐसी बातें बताता है जिससे उस दुश्मन की नजदीकी हासिल हो। इसके बारे में बुराई करना, इसके बारे में सच या झूठ, कम या ज्यादा, जो है उससे बढ़ाकर बताना वगैरह, चाहता यह है कि इसके दुश्मन के पास वो नजदीकी बना ले। अल्लाह के नबी ने कहा, अगर किसी मुसलमान के बारे में बुराई करके किसी से नजदीकी अपनाता है और उस नजदीकी के नतीजे में खाता है, पीता है, पहनता है, ओढ़ता है, तो अल्लाह के नबी ने कहा यह सब जहन्नम का खाना पीना है। सुभान अल्लाह। यानी एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से नाराजगी हो सकती है, मेरी आपसे नाराजगी, आपकी मेरी मुझसे नाराजगी, लेकिन इसका यह मतलब नहीं होना चाहिए कि जैसे ही नाराज हुआ आपके दुश्मन के पास मैं चला जाऊं और उसके सामने आपकी इतनी बुराइयां बयान करूं जिससे मैं चाहता हूं कि वो मुझसे राजी होकर मुझे कभी खिला दे, कभी पहना दे, कभी कुछ नवाज दे, कभी कुछ दे दे, का जितना खाएगा पिएगा जो कुछ करेगा यह सब जो है जहन्नम की आग है। ये सब जहन्नम की आग है। जो खाता है वो भी जहन्नम की आग है, जो पहनता है वो भी जहन्नम की आग है। यहां एक मसला हमें समझना चाहिए। देखिए, एक आदमी पर जुल्म होता है, मान लीजिए कि मुझ पर जुल्म हुआ या आप पर जुल्म हुआ, मजलूम की हैसियत से हमने किसी के सामने जिक्र किया ताकि हम अपना हक ले सकें, ये बुरा नहीं, ये जायज है। कुरान में अल्लाह ने उसकी इजाजत दी, ला युहिब्बुल्लाहुल जारा बिस्सूई मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम। मजलूम अगर जाकर अपने जुल्म की शिकायत करता है वो अपना हक ले रहा है, इसकी बात नहीं हो रही है। ये उस आदमी की बात हो रही है जो आदमी किसी से नाराज होने के बाद उसकी बुराई करके अपनी दुनिया बनाना चाहता है, उसकी खराबियों का तज़किरा करके कुछ खाना चाहता है, कुछ पीना चाहता है, कुछ पहनना चाहता है, या उसके पास कोई मुकाम पाना चाहता है, कोई हैसियत। ये जितनी चीजें हैं उनके बारे में ये हदीस कही गई है, बहुत बड़ी बात अल्लाह के नबी ने कही। और उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा, वमन قام برجل مسلم مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة। अल्लाह के नबी ने कहा, जो आदमी किसी मुसलमान के बदले रिया और नमूद के मुकाम पे खड़ा होता है, अल्लाह तबारक व तआला भी कियामत के दिन उसके बदले में रिया और नमूद के मुकाम पर खड़ा होगा, यानी उसको खड़ा करेगा। क्या मतलब इस जुमले का? इस जुमले का मतलब अहले इल्म ने दो दो मतलब इसके बयान किए। पहला मतलब अहले इल्म ने यह किया कि एक आदमी किसी की तारीफ करता है। कैसे तारीफ करता है? मान लीजिए मैं और आप दोस्त हैं, मैं और आप दोनों दोस्त हैं, मैं एक तीसरे आदमी के पास जाता हूं और इसकी खूब तारीफ करता हूं। क्यों तारीफ करता हूं? का इसलिए कि इसकी तारीफ से मेरा फायदा होगा, मेरा मुकाम बढ़ेगा। ऐसा बहुत होता है ना, लोगों के पास एक तरीका होता है कि किसी बड़े आदमी के साथ अपना ताल्लुक दिखाकर और उस बड़े आदमी की तारीफ तौसीफ उसको इतना ऊपर उठाते हैं कि उसके वजन से अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, उसका कद बढ़ाकर अपना कद ऊंचा करना चाहते हैं, उसे बड़ा साबित करके खुद को बड़ा करना चाहते हैं, ताकि लोग जिस तरह उसकी इज्जत करते मेरी भी इज्जत करें। अब जैसे हमारे यहां मुख्तलिफ लोग हैं, मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ा दौलतमंद है या कोई बहुत बड़ा सियासतदान है या किसी भी हैसियत से दुनिया में नामवर आदमी है, आप उससे नजदीकियां बढ़ाते हैं और फिर दुनिया वालों के सामने जाकर ऐसे बताते हैं वो मेरा अपना दोस्त है। जैसे हमारे यहां एक तरीका, मेरे एक फोन कॉल को जो है वो मिस नहीं करता, फौरन मेरा कॉल उठाता है, मैं जब करता हूं फौरन बात करता। ये हमारे सिवा समाज की मिसालें आपको दे रहा हूं। किसी भी हैसियत से, समाज में किसी हैसियत रखने वाले आदमी से अपनी नजदीकी बढ़ाता है और फिर उसका चर्चा लोगों में करता है ताकि लोग जो है उसके नाम से इसकी इज्जत करें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐसे करने वाले को दुनिया वाले दें ना दें, दुनिया वाले इज्जत करें ना करें, दुनिया वाले उसके साथ जो करना करें, लेकिन कियामत के दिन अल्लाह ताला इस आदमी को रुसवा करेगा। ऐसे आदमी को अल्लाह ताला कियामत के दिन रुसवा करेगा। अहले इल्म ने इस हदीस की शरह में दो बातें कही। एक माना तो यह बयान किया कि आदमी किसी बड़े आदमी की तारीफ लोगों के अंदर जाकर करे, किसी बड़े आदमी के दरमियान की तारीफ जाकर करे, इस तरह कि उसकी वजह से इसका कद बढ़े। मन काम बिरजुलिन मुस्लिम, किसी मुसलमान आदमी की वजह से यह जो है रिया व मरमूत के मुकाम पर खड़ा होता है, तो इस्लामी शरीयत ने कहा कि यह दुरुस्त नहीं है। और दूसरा मतलब अहले इल्म ने इसका यह बयान फरमाया कि जो आदमी किसी मुसलमान की बुराई करता है ताकि खुद मशहूर हो,
ये दूसरा माना है, किसी आदमी को गिराता है ताकि ये खड़ा हो जाए। ऐसा है ना, देखिए दुनिया में दो किस्म के लोग होते हैं। लोग कहते हैं जो है किसी को, एक लकीर है, मिसाल दी जाती, बड़ी मशहूर मिसाल है कही जाती, एक लकीर है, इस लकीर को छोटा करने के दो तरीके हैं। एक तरीका यह कि आप उस लकीर को, दो लकीरें हैं, आप दूसरी उस लकीर को मिटाना शुरू करें, और दूसरा तरीका यह है कि आप उसके मुकाबले में उससे बड़ी लकीर खींच दी, यह खुद ब खुद छोटी हो जाएगी। इस्लामी शरीयत कहती है आप अगर कहीं तरक्की करना चाहते हैं, अपने अंदर वो खूबियां लाइए कि दुनिया आपकी खूबियों के बल पर आपको किसी और से बेहतर समझे, किसी और से बड़ा समझे, किसी और से ज्यादा अच्छा समझे। आप अपने अंदर वो खूबियां पैदा कीजिए कि खूबियों के बल पर लोग आपको अच्छा समझे। उसके मुकाबले में लोग ये चाहें कि दूसरे को गिराएं ताकि लोग मुझे अच्छा समझें, और यही हमारे समाज में ज्यादातर होता है कि कहीं भी आप देख लें दूसरे की खराबियां बयान करके खुद को अच्छा हम साबित करना चाहते हैं। अल्लाह के नबी की इस हदीस का मतलब यह कहा गया कि जो आदमी किसी मुसलमान को जलील करके या उसकी कमी बयान करके उसे गिराकर खुद रियाओ नमूद कमाना चाहता है, अपना मुकामो मर्तबा बुलंद करना चाहता है, ऐसे आदमी को अल्लाह ताला कियामत के दिन रुसवा और जलील करेगा। यह हदीस का दूसरा मतलब अहले इल्म ने बयान किया। आप अगर इसमें देखते हैं तो आपको एक चीज नजर आती है कि एक मुसलमान के साथ हमारा और आपका जो ताल्लुक होना चाहिए, खैरकाही का ताल्लुक होना चाहिए, पीठ पीछे भी हम उसके खैरका रहें, ऐसा ना हो कि उसका इस्तेमाल करके अपने मफादात पूरे करने की कोशिश करें, यह इस्लामी शरीयत की नजर में पसंदीदा नहीं, यह इस्लामी शरीयत की नजर में अच्छा नहीं है कि आदमी ऐसा कोई काम करे। बहरहाल आज का जो बाब था वो बाब था बाब अल मुस्लिमो मिरातु अखी, मुसलमान अपने भाई का आईना है। और उसी के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मजीद कुछ बातें कि मोमिन मोमिन के साथ कैसे रहेगा, कैसे रहना चाहिए, इस हवाले से इन हदीसों में हमें और आपको बयान की गई। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को इन बातों को समझकर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।